alaikum. Hope so everyone is fine. So happy Independence Day. शदीद रश लोगों की खुशी, पाकिस्तान से मोहब्बत का इजहार देख सकते हैं आप। और बहुत ही लोग मज़े से पाकिस्तान का डे मना रहे हैं। और आज जो है हमसे एक गलती हो गई, हम I-8 चले गए लेकिन वहाँ पे कोई नहीं पाया हमसे, तो हमारे साथ बहुत बुरा हुआ। फिर हम जब गए तो सो पाकिस्तान जिंदाबाद, और जश्न ही जश्न, रोड्स पे पाकिस्तान के झंडे ही झंडे हैं। और पाकिस्तान के लिए लोग बहुत पुरबाश हैं। और ये जी बड़ा ही खूबसूरत शिफा इंटरनेशनल ने सजाया है अपने आप को, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के उनने पाकिस्तान को प्रेजेंट किया 14 अगस्त के लिए। तो आप देखते जाएं और इन्जॉय करें व्लॉग को। और होप सो आपको ये पसंद आएगा, तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जश्न आज़ादी सबको मुबारक, निकले पाकिस्तान की खातिर और अब जो है अपनी हकीकी आज़ादी की तरफ आए और गलत को बिल्कुल भी बर्दाश्त ना करें और हमेशा सच बोले और हक और सच के साथ खड़े रहें। मेरा यही पैगाम है कि आए हम सब मिल के पाकिस्तान को बेहतर बनाएं और बेहतर की तरफ लेकर जाएं। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा। और एक और बहुत ही मज़े की बात थी कि एक पेट्रोल पंप वालों ने आज अपने ड्रेसेस ही पाकिस्तान के बना दिए। अल्लाह हाफिज़।